Hey, what is up people? This is Neil and welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing fine. So guys, हम बहुत टाइम से मेरे को मैसेज कर रहे थे लोग कि भाई आप राइडिंग क्यों नहीं कर रहे हो, आप ज़्यादा अपडेट नहीं कर रहे हो इंस्टाग्राम के अंदर। तो उसका रीज़न ये था कि कुछ मैंने पार्ट्स मंगवाए थे, वो डीले हो गए थे, लाइक अटक गए थे समवेयर। फाइनली वो पार्ट आ चुके हैं मेरे पास। अभी वो साइकिल में मैं इंस्टॉल करूँगा और फिर से हम मचाने वाले हैं। सो गाइस स्टे ट्यून, तब तक के लिए पूरा देखिए। आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मेरा आवाज़ क्यों ऐसा आ रहा है, तो मेरी थोड़ी तबीयत डाउन है। सो यही है, अभी फुल मचाएंगे फिर से। सो देखते हैं, हम पूरा इंस्टॉल करने वाले हो पार्ट्स को अंदर, लाइक A to Z प्रोसेस में आपको बताने वाला हूँ। सो लेट्स गो। तो फाइनली हम लोग यहाँ पे आ गए। रास्ते में मेरा माउंट टूट गया, चेस्ट माउंट था वो टूट गया था। सो अभी देखते हैं, अंदर जाते हैं मेरे दोस्त के यहाँ पे स्टोर पे। और हाँ ले ले। तीन घंटे से मैं वेट कर रहा हूँ क्योंकि बहुत काम था साइकिल के अंदर। और भी गियर का गियर शिफ्टिंग प्रॉपर नहीं हो रहा है, तो वो उसका सर्विस हो रहा है। मैंने 3 घंटे से ना कुछ खाया है ना कुछ पी के आया हूँ घर से। और ये मेरा दोस्त जो आया था वो घर से खा के वाके सब कुछ आया है। और मैं अभी यहाँ पे वही हूँ। अभी मैं चेक कर रहा हूँ कि क्या है, क्या क्या और प्रॉब्लम, तो मैं सब यहाँ पर ही ख़त्म करके जाऊँगा। सो गाइस 3 घंटे से ये भाई मेरी साइकिल पे कंटिन्यूसली मेहनत कर रहे हैं। तो आपका नाम क्या है? मोहम्मद शोएब भाई। शोएब भाई ने बहुत मेहनत किया है। अभी एक गियर का सब चेक कर रहे हैं और सब कुछ फाइनलाइज हो गया है। सो है गाइस, फाइनली मेरी बाइक कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे देख सकते हो बहुत मेहनत किया है ये योगी भाई। मैं हर बार इनके हाथ से साइकिल रिपेयर जो भी है करवा के जाता हूँ। और ये भाई ने भी बहुत मेहनत करी है। ये भाई और ये भाई तो चले गए थे खाना खाने। वही था वीडियो के अंदर। आई होप यू गाइज एंजॉय दिस वीडियो। इफ यू गाइज डिड, मेक श्योर यू सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड आई विल सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वीडियो।